अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं बनाऊंगी मज़ेदार क्रीमी पेरी पेरी पास्ता, जो कि टेस्ट में बहुत लजीज होता है। तो चलिए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। पहले हम प्रिपेयर कर लेंगे पेपरिका मसाला। उसमें मैंने 3 टेबल स्पून रेड चिली, 1 टीस्पून सॉल्ट, 1/4 टीस्पून सिनेमन पाउडर, 1 टेबल स्पून पाउडर शुगर, 1 टीस्पून ऑरिगेनो, 2 टीस्पून गार्लिक पाउडर, हाफ टी स्पून ऑनियन पाउडर, 1/4 टीस्पून जिंजर पाउडर डाल लिया था। वो हमारा मसाला प्रिपेयर हो गया था। तो अब मैंने सॉस में 1 टेबल स्पून ऑयल में 200 ग्राम बोनलेस को डाल लिया था। उसमें मैंने मसाला 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून ऑरिगेनो, सॉल्ट टेस्ट के मुताबिक डाला था और अपनी चॉइस के मुताबिक सब्जियां ऐड कर ली थी। आप भी कर सकते हैं अपनी चॉइस के मुताबिक। अब सॉस बनाते हैं। तो 2 टेबल स्पून बटर में एक ऑनियन चॉप करके डाल देना है। फिर 1 टेबल स्पून गार्लिक डाल लेनी है चॉप हुई हुई। 3 टेबल स्पून मैदा डाल लेना है और इसको अच्छे से हमने भून लेना है। और फिर 600 ml मिल्क डालना है हमने और अच्छे से स्टर कर लेना है चमचे को। अब हम अपना प्रिपेयर्ड पेपरिका मसाला डाल देंगे जो हमने स्टार्टिंग में बनाया था। अब हम इसमें चीज़ डालेंगे। चीज़ आप अपनी टेस्ट के मुताबिक कोई सी भी डाल लीजिएगा। यहाँ मैंने 100 ग्राम चीज़ डाली थी। अब अपनी बोनलेस चिकन को इस सॉस में डाल लेंगे, ऊपर से लेमन छिड़क देंगे। तो अब हम बॉयल हुआ हुआ पास्ता में डाल रही हूँ और इसको अच्छे से सॉस में पका रही हूँ।